तो हेलो गाइस, वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग। स्वागत है हमारे न्यू ब्लॉग में। तो गाइस, जैसा कि आपको पता है कि गर्मी आ गई है, बहुत धूप हो रहा है और अपने नेचर को बहुत हार्म हो रहा है। और यहाँ पे देख कचरे उचरे फेंक रहते हैं और अपना पेड़ भी हरा भरा नहीं रहता है, कोई पानी भी नहीं रहता है। तो गाइस, हमें सब्सक्राइब कीजिए और फॉलो कीजिए। तो गाइस, हमारे हर एक सब्सक्राइबर पे हम लोग एक पेड़ लगाएंगे, हर एक फॉलोअर पे एक पेड़ लगाएंगे। तो गाइस, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और फॉलो कीजिए। दबा के ठोक दीजिए सब्सक्राइब।